टाइमिंग खेल रहने वाली यहाँ पे है कि अगर GODL और K9 के फाइट में अगर वो टाइमिंग अच्छी तरीके से मैच कर पाए मेडल स्पोर्ट्स तो उनका ये मैच हो सकता है। अदरवाइज सर्कल का एडवांटेज हाइट भी अगर आप देखें तो GODL के पास आ चुका है। तो ऐसे में मेडल स्पोर्ट्स के लिए ये मैच मैं आता हुआ देख नहीं पा रहा हूँ। ग्रेनेड्स के ऊपर चीजें जब आएगी तो GODL को काफी ज्यादा फायदा हो सकता है। K9 आखिरी खिलाड़ी यहाँ पे 20 जो कि थोड़ा हील वैल्यू की तरफ ध्यान देने वाले हैं। 10 टोटल फर्स्ट हिट है उनके पास और एक अच्छा डिसीजन लेते हैं GODL के पास। क्या अभी भी इस पूरे टूर्नामेंट में कोई ट्विस्ट आना बाकी है? क्या अभी भी टेबल टर्न कर सकती है GODL? क्या वो अपनी परफॉर्मेंस को दिखाना चाहते हैं? सारे कॉर्नर के बाद दो खिलाड़ी बचते हैं लेकिन सारे को